बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्त, कैसे हैं? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ लेके आया हूँ, जिसके अंदर माशाल्लाह से परिंदों के लिए फ़ीड है, जो कि कबूतरों के लिए, मुर्गियों के लिए, घर में जिन लोगों ने पाली हुई हैं, बतखें और चिड़िया, जंगली कबूतर और कोई जो जो जंगली परिंदे आपके घर आते हैं, आप उनको ये फ़ीड डाल सकते हैं, जो तोतों के लिए भी बड़ी मौजू है माशाल्लाह से। इसके अंदर गंदम, चने, जवार, मकई, लाल चावल, सरसों, तारा मीरा, भंग दाना और बहुत सारी चीज़ें शामिल हैं। जवार ये मैं इंशाल्लाह डिस्क्रिप्शन में बताऊँगा,